के डेजर्ट तक आके ना, क्योंकि मेरे को वो बंदा पता क्या था पे याद है, जब आप वहां से आएंगे ना, वो मीनार है ना स्कर्दू वाला, वहां से दो रास्ते जाते हैं। एक रास्ता इस तरफ आता है, एक रास्ता उस तरफ जाता है। तो आप वहां से जाएंगे ना तो वो डेजर्ट की तरफ जाता है, लेकिन वहां से वो शिगर की तरफ नहीं आता। अलग ही रास्ता है वो डेजर्ट का शिगर वहां पे। जी हाँ दोस्तों, रास्ता तो है बहरहाल। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों ऐसा है कि हम जिनके पास हम आए हुए थे, अब हम वहाँ से निकल रहे हैं और जा रहे हैं वापस करदू शहर की तरफ। होटल में जाएंगे, लेकिन मेरा इरादा था कि यहाँ पीछे से एक रास्ता जाता है, खटपना डेजर्ट से गुजरते हुए सकरदू शहर में जाके मिलता है। तो मेरा इरादा था कि मैं इस बीच वाले रास्ते से जाऊं, क्योंकि मैंने अभी तक कोई वीडियो ऐसी नहीं देखी जो इस रास्ते से आया हो या गया हो। बाइकर एक दो आए हैं, लेकिन उनकी बाइक जो है वो फंस जाती थी। तो पंजाबी कहने ने ना, वेखे चन मनना, मुझे मना किया गया था। मुझे उन्होंने मना किया है कि नहीं जी, आप यहाँ से आए हैं वहीं से जाएं, इस रास्ते से आप बिल्कुल ना जाएं, आपकी गाड़ी जो है वो फंस जाएगी, धंस जाएगी। क्योंकि मैंने कहा चलो देखता हूँ, तो थोड़ा सा मैं आगे गया हूँ। तो जैसे ही आगे गया हूँ तो रोड तो ख़त्म हो गया है। वैसे बाय द वे ये रोड बना हुआ था, ये एक वक्त था ये रोड था, और बेहतरीन, यानी खटपना डेजर्ट से के अंदर से गुजर के जहाँ रास्ता जाता है। लेकिन मसला ये है कि थोड़ा सा आगे में जैसे गया हूँ तो रोड ख़त्म हुआ है, तो घस वाली मट्टी जो है वो शुरू हो गई है। रेत नहीं, घस वाली मट्टी, यानी वो मट्टी जिसके अंदर गाड़ी धंस रही थी। तो फिर मैंने सोचा नहीं यार, ये बहुत ही रिस्की काम है, मेरे साथ फैमिली है और मैं यहाँ पर फंस गया, और इस रोड के ऊपर तो कोई आता जाता भी नहीं है, तो पता नहीं क्या बनेगा। तो फिर मैंने जी ये किया कि रिवर्स ली। रिवर्स भी बड़ी मुश्किल से मैंने ली, और फिर मैं उसी रास्ते से वापस जो है जा रहे हैं जी सकरदू शहर की तरफ। वहाँ हम होटल जो है, जो पहले हमने एक होटल लिया हुआ था, वहाँ पर अब नहीं रुकेंगे। तो एक होटल है, वहाँ पर जाके रुकते हैं, नाइट स्टे करते हैं। तो बाकी अहवाल जो है वो आपको मैं होटल में जाकर बताऊंगा। फिलहाल आप ये वापसी की वीडियो जो है वो आप देख लें। ये हम जी शिगर से गुजरते हुए हम जाएंगे सरफरंगा कोल्ड डेजर्ट जो है उसके अंदर से गुजरते हुए हम जाएंगे खपलू स्कर्दू रोड के ऊपर, और वहाँ से हम स्कर्दू शहर के अंदर एंटर करेंगे। लेकिन मेरी ख्वाहिश ये थी कि ये वाला रोड जो है मैं इस्तेमाल करूं। ये स्कर्दू के अंदर ना एक मीनार वाला चौक है, जहाँ पर वो मीनार पाकिस्तान बना हुआ है, वहाँ से एक रास्ता जाता है। तो मैं कल सुबह ट्राई करूँगा वहाँ से मैं आऊँ और इस तरफ आकर निकलूं। ये बीच में जो है खटपना डेजर्ट जो है वो आता है, वो क्योंकि घस वाली मट्टी है और बहुत ही प्यारा व्यू आता है, दरिया बिल्कुल आपके साथ हो जाता है। तो कल मैं इंशाल्लाह ट्राई करूंगा दिन के टाइम, क्योंकि अब मगरिब होने वाली है, तो कोशिश है कि हम जल्दी से जल्दी जो है अपने होटल की तरफ जाकर पहुंचे। और भूख भी लगी हुई है बहुत ज़्यादा। और आप दोस्त जो हैं वो ये वाली वीडियो देखें। जैसा कि आपने देखा है कि हम मुल्तान से चले, पता नहीं कहाँ कहाँ से घूमते हुए, हुंजा से होते हुए वापस सकरदू आए, सकरदू से वापस चिलास गए, चिलास से फिर वापस हम सकरदू आए, और मोन्टोका वाटरफॉल से होते हुए जो है हम जो है अब ये वाली वीडियो आप देख रहे हैं। बाई तरतीब में वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, कोई काट नहीं रहा, वीडियो बिल्कुल सीरीज की शक्ल में है। जो भी हजरात नए जो आना चाह रहे हैं इस वक्त इस मौसम में, क्योंकि ये जो है दिसंबर का महीना है, और बेहतरीन विंटर टूर, और खाली खाली भी मिलेगा, क्योंकि मेन चीज़ ये होती है कि आप आएँ और इस तरफ इंजॉय करें। रश के अंदर बंदा इंजॉय नहीं कर सकता, तो आप आएँ पुरसकून, क्योंकि बंदा शहर से निकल कर पहाड़ों की तरफ इसलिए आता है कि सुकून की तलाश में। तो आप आएँ इस तरफ, बड़ा ही इंजॉय करेंगे। साफ ज़ाहिर है सब्जा जो है वो नहीं मिलता आपको, ये झाड़ियाँ झाड़ियाँ मिल रही हैं, सूखी लकड़ियाँ मिल रही हैं, लेकिन विंटर का एक अपना ही मज़ा है। और स्नो है पहाड़ों के ऊपर, आपको स्नो देखने को मिल रही है। आप आएँ इस मेरे टूर को देखें। और सकरदू की तरफ मैं आपको फिर कह रहा हूँ, आप मेहरान गाड़ी लें, लाहौर से आएँ, कराची से आएँ, मुल्तान से आएँ,
मेहरान गाड़ी के ऊपर भी आप स्कर्दू बड़ी आसानी के साथ आ सकते हैं। आपको किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं होगी, बड़े ही मजे के साथ आप आ सकते हैं। रोड की कंडीशन जो है वो भी आप बाई तरतीब अगर मेरे एपिसोड देखेंगे तो कोई चीज मैंने बीच में काटी नहीं है। जहां पे एपिसोड खत्म होता है वहीं से आने वाला एपिसोड जो है वो शुरू हो जाता है, तो ताकि देखने वाला जो है वो पजल ना हो कि जी यहाँ तक थी और आगे नहीं है, पता नहीं इस बीच जो है रोड की कंडीशन क्या है। तो हर चीज आपके सामने है, वाज़ेह है, आप बड़ी आसानी के साथ आ सकते हैं, फैमिली को लेके आ सकते हैं। मेरे ख्याल में इस मौसम के अंदर आप फैमिली को लेके आए, कुछ नहीं होता। अक्सर लोग कहते हैं जी सर्दियां बहुत ज्यादा, बंदा बीमार हो जाता है, क्योंकि यहाँ की सर्दी जो है ना वो बहुत ही जबरदस्त है, इसके अंदर बीमारियां वगैरह नहीं है। मेरे इवन जो बच्चे हैं वो मुल्तान के अंदर जो है ठंडक में वो नाक बहना, खांसी, गले, पता नहीं क्या कुछ हो जाता है। लेकिन जब मैं विंटर में आता हूँ अपने बच्चों को लेकर इन पहाड़ों में, तो यकीन मानिए बिल्कुल ये ठीक हो जाते हैं, फिट हो जाते हैं। हालांकि बदपरहेजी होती है, बाहर का खाना, हम होटल को खाना खाते हैं, वो घर जैसा खाना तो नहीं मिलता हमें बाहर, लेकिन फिर भी वो बिल्कुल फिट फाट होते हैं। तो तमाम दोस्त देखने वाले जितने भी हैं वो देखें और अपने टूर की प्लानिंग करें। इवन मेरा जो पिछला टूर था वो सवात वाला, वहां से मैं गिलगित गया था, वो भी है। ये वाला जो है मैं गिलगित गया हूँ, हुंजा गया हूँ, और हुंजा से फिर मैं स्कर्दू की तरफ आया हूँ। फिर स्कर्दू से फिर चिलास जाना पड़ा मुझे पैसों के चक्कर में, क्योंकि हम पैसे वहां तक्की के अंदर भूल गए थे। फिर चिलास से वापस हम आए जी स्कर्दू, और अब इस वक्त जो है हमारा टूर स्टार्ट है और हम चल रहे हैं। इस वक्त जी हम जा रहे हैं शहर के अंदर, और उसके बाद देखते हैं फिर हमने बहुत सारी चीजें स्कर्दू के अंदर देखनी है और लेक्स जो हैं वो हमने देखनी है। तो मैं ये मुकम्मल ही टूर अपलोड कर रहा हूँ, बिल्कुल कटपट से आजाद। हाँ, थोड़ा सा ये होता है कि मैं वॉइस जो है ऊपर रिकॉर्ड कर लेता हूँ, क्योंकि बच्चे कभी कभी ना गाड़ी के अंदर बहुत ज्यादा मिसबिहेव होता है, बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं, मजाक होता है, पता नहीं क्या कुछ होता है, तो वो साफ ज़ाहिर है बंदा यूट्यूब के ऊपर नहीं डाल सकता। तो या तो मैं म्यूजिक ऐड कर देता हूँ, जहाँ पे कोई इतनी ज्यादा चीज ना हो तो वो मैं फिर जाने देता हूँ कि कोई ऐसा मसला नहीं है। और जहाँ पर जो है थोड़ा सा ज्यादा हो जाए तो फिर मैं ये करता हूँ कि ऊपर वॉइस रिकॉर्ड कर देता हूँ। लेकिन वीडियो के शुरू के अंदर मैं अपनी वॉइस रिकॉर्ड लाजमी करता हूँ, ताकि देखने वाला जो है उसको अंदाजा हो जाए। तो इस वक्त ये हम जो है शिगर से निकल कर यहाँ पर ना एक लेक है, ब्लाइट लेक इसको बोलते हैं, ये दाएं तरफ, ठीक है। थोड़ा सा आप आगे जाएंगे, यहाँ से मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। ये नहीं, हाँ जी, यहाँ से जी ये रास्ता जाता है दाएं तरफ, जो है ये ब्लाइट लेक है आगे। लेकिन विंटर है, विंटर के अंदर ये लेक जो है बिल्कुल तालाब की शक्ल होती है, तालाब की छोटा सा एक छप्पर सा है, क्योंकि वैसे भी वो ब्लाइट लेक जो है बहुत छोटी है, लेकिन विंटर के अंदर वो बिल्कुल ही सूख जाती है, बिल्कुल थोड़ा सा पानी होता है। तो आप अगर समर में आए तो इसी तरफ आगे जाकर आप किसी भी गाड़ी पे जा सकते हैं, वो भी ऑफ रोड है लेकिन रोड सही है, आप किसी भी गाड़ी के अंदर आप जा सकते हैं। तो जी हम इस वक्त आप देखेंगे सरफरंगा, तो ये देखें सामने हमें सरफरंगा भी नजर आना शुरू हो जाएगा। तो सरफरंगा डेजर्ट से गुजरते हुए जो है हम स्कर्दू की तरफ जाएंगे। तो आप वीडियो देखें और प्लीज़ आपकी मेहरबानी होगी, थोड़ा सा लाइक कर दें और हो सके तो सब्सक्राइब भी कर दें चैनल को। मैंने वीडियो जो है काफ़ी अरसे के बाद डाल रहा हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा बिजी था। तो ये टूर जो है, इस टूर की वीडियो जो है पड़ी हुई थी, तो मैंने कहा चलो इसको मुकम्मल कर लूँ, क्योंकि मेरा जो नेक्स्ट टूर है वो फिर मैं स्टार्ट करने वाला हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों देखने का।
آپ کو نظر آئے گا. یہاں سے اس ڈیزرٹ کا نا بڑا ہی خوبصورت ویو آتا ہے کیونکہ ہر طرف جو ہے پہاڑ ہیں, پہاڑوں کے بیچ میں یہ ایک میدان ہے, ریت اور مٹی کا ملاپ ہے. فل ریت نہیں ہے, تھوڑا سا آگے کھٹپنا کی طرف جائیں آپ وہاں پر ٹیلے ہیں ریت کے, لیکن یہ مٹی اور ریت کا ملاپ ہے. اس کو نا کولڈ ڈیزرٹ اس لیے کہتے ہیں کہ کیونکہ یہ ونٹر کے اندر یہاں پر سنو بھی ہوتی ہے اور اس ڈیزرٹ کے اوپر برف ہوتی ہے, اور بڑا ہی خوبصورت ویو آتا ہے جب سن رائز ہو رہی ہو یا سن سیٹ ہو رہا ہو, تو بڑا ہی خوبصورت جو ہے وہ سین ایک کریٹ ہوتا ہے. تو اس لیے اس کو کولڈ ڈیزرٹ کہا جاتا ہے. ورنہ اگر آپ سمر کے اندر گرمیوں میں آ جائیں تو اس ڈیزرٹ کے اوپر آپ پاؤں نہیں رکھ سکتے, بہت ہی گرم ریت گرم مٹی ہوتی ہے. تو صاف ظاہر ہے اگر ہمارا چولستان ہے ڈیزرٹ, وہاں پر بھی اگر سنو پڑے تو اس کو بھی کولڈ ڈیزرٹ کا نام دیا جائے گا. بہرحال یہ چھوٹی سی ایک جگہ ہے, اتنی بڑی بھی نہیں ہے. بس دیکھیں یہاں سے یہ شروع ہوتی ہے اور یہ دائیں طرف جو ہے کولڈ ڈیزرٹ ہے سارا, بائیں طرف جو ہے میرے وہ تھوڑی سی ایک جگہ ہے, تھوڑا سا علاقہ ہے, لیکن زیادہ تر جو ہے یہ دائیں طرف ہے. اور یہاں پر جو ہے وہ ریلی وغیرہ بھی ہوتی ہیں کاروں کی یا موٹر سائیکل کی. سمر کے اندر یہاں بہت ہی سین ہی ہوتا ہے, بہت ہی خوبصورت ایک سین بنا ہوا ہوتا ہے, پتہ نہیں کیا کچھ ہو رہا ہوتا ہے یہاں پر. تو یہ ہے جی کولڈ ڈیزرٹ جس میں سے ہم اس وقت گزر رہے ہیں.